अंग्रेज ने जब इंडिया पे राज किया तो हमें नानी याद दिला दी। बड़े जुल्म किए, लेकिन जब इनको हमने यहां से भगाया तो वो यहां से चले तो गए, आते जाते हमें एक चीज और दे के गए कि हम आज तक दादी दादी कर रहे हैं। आप सोच रहे होंगे कि सर इंग्लिश पढ़ाने जा रहे हैं, इसमें नानी और दादी का क्या रोल है? दोस्तों, मैं इंजीनियर घनश्याम, बड़ा कंसेप्ट में आपका स्वागत है। व्हाइट बोर्ड पे मैंने एक वर्ड लिखा हुआ है THE। इस THE को मैं तब तक THE पढ़ता रहूंगा जब तक ना मैं आपको इसकी साउंड्स के बारे में इन डिटेल बताऊंगा। अब ये THE की जो प्रोनाउंसिएशन है, यानी जो इसकी साउंड्स है, वो क्या है? बहुत सारे लोग इसकी साउंड को, इसकी प्रोनाउंसिएशन को द से ही जानते हैं। बहुत कम लोग इसकी एक और भी साउंड के बारे में जानते हैं। आइए देखते हैं कि इस वर्ड THE की कितनी साउंड्स हैं। तो देखिए, यूजुअली द को ज्यादातर लोग जिस साउंड से जानते हैं वो ये है द। ये मैंने यहां पे लिखा हुआ द, हिंदी का द और उर्दू का दाल जरूर है। ये साउंड जो है ज्यादातर हम देखते हैं, यूज करते हैं उन वर्ड्स के साथ जो कॉन्सोनेंट से स्टार्ट होते हैं। बहुत कम लोग इसकी दूसरी साउंड को जानते हैं, वो साउंड द की है ये। द की दूसरी जो साउंड है उसको दी कहा है। ये जो दी है, जैसे हिंदी में दी और उर्दू में दाल जर दी, इस साउंड को हम यूज करते हैं ऐसे वर्ड्स के साथ जो वावल से स्टार्ट होते हैं। बस इन्हीं दो साउंड्स को लेके मैंने बात की हुई थी कि अंग्रेज हमें एक दूसरा वर्ड लेके गए, वो था ये वर्ड। अगर मैं इसको देखूं तो ये दो साउंड्स हैं, एक साउंड आ गई द और दूसरी साउंड आ गई दी। बस इसी साउंड को, दोनों साउंड्स को मिला के मैंने बोला दादी। आपको भी अच्छा मजाक लगा इस बात का, लेकिन रूल को अच्छी तरह समझने के लिए, दी की प्रोनाउंसिएशन अच्छी तरह से जानने के लिए यहां पर शब्द दादी को मात्र समझाने के लिए यूज किया गया है। आपको और भी समझ आएगी, मैं इनको एग्जांपल्स के थ्रू आपको समझाने की कोशिश करता हूं। जैसा कि पहली साउंड के हिसाब से अगर मैं देखूं तो मैं एक एग्जांपल लिखता हूं THE। कॉन्सोनेंट्स को लेके मैं लिखता हूं कैट। इस रूल से, इस साउंड से तो यही लिखा जाएगा कि द कैट। एक मैं और एग्जांपल देता हूं आपको, THE डॉग। यहां पर भी ये जो डॉग है, ये कॉन्सोनेंट लेटर से स्टार्ट हो रहा है, तो मैं यहां पर भी लिखूंगा द। अब ये कॉन्सोनेंट्स की एग्जांपल के ऊपर मैंने आपको बताया कि इसको हम पढ़ेंगे द कैट, द डॉग। अगर मैं वावल्स की एग्जांपल लेके चलूं तो ये कॉन्सोनेंट्स की एग्जांपल थी
अगर मैं वावल्स की एग्जांपल लेके चलूं तो मैं एग्जांपल लिखूंगा THE एप्पल। यहां पे मैं पढ़ूंगा क्योंकि ये एप्पल वर्ड जो है वो स्टार्ट हो रहा है एक लेटर से, ए से, जो कि एक वावल है, तो मैं पढ़ूंगा इसको दी एप्पल, राइट। एक और एग्जांपल मैं देता हूं, THE आगे लिखता हूं मैं एलिफेंट। यहां पर भी मैं अब THE को दी पढ़ूंगा। यहां पर भी मैंने दी पढ़ा, दी एप्पल, दी एलिफेंट। ये वावल्स के साथ इस तरह से यूज की जाएगी इसकी सॉन्ग में। अब यहां से तो क्लियर हो गया, और आपने भी ये सोच लिया होगा कि जहां कॉन्सोनेंट से कोई कॉन्सोनेंट लेटर से कोई वर्ड शुरू होगा तो वहां पे द साउंड बताई जाएगी, और जहां पर कोई भी वर्ड किसी वावल से स्टार्ट होगा तो वहां पर जो साउंड होगी THE की वो दी होगी। लेकिन जरा मैं आपको एक अलग से एग्जांपल देता हूं। इस एग्जांपल को गौर से देखिए। ये रूल अक्सर लोग जानते हैं, लेकिन जो अब एग्जांपल मैं देने जा रहा हूं उसे गौर से पढ़िए, समझिए। मैंने यहां पे लिखा द अम्ब्रेला, और दूसरी एग्जांपल दी मैंने द यूनिवर्सिटी। अब आप बोलेंगे सर इसमें कौन सी बड़ी बात है? ये जो अम्ब्रेला है ये भी वावल से स्टार्ट है, और यूनिवर्सिटी भी वावल से स्टार्ट है। सो दोनों में जो है THE की जो साउंड होगी वो दी होगी। बिल्कुल ठीक, आप ठीक कह रहे हैं। लेकिन मैं अब यहां पे लिखता हूं दी। बिल्कुल राइट है। क्या मैं यहां पे दी लिखूं? अगर मैं यहां पे दी लिखता हूं, ज्यादातर लोग बोलेंगे कि ठीक है सर दी आएगा क्योंकि ये भी यूज है, वावल से स्टार्ट हो रहा है ये वर्ड। लेकिन ये करेक्ट नहीं है। करेक्ट क्यों नहीं है? यहां पर ये एक्चुअल जो रूल है इस एग्जांपल से क्लियर होगा। तो जैसा कि अभी मैंने आपको बताया कि यहां अम्ब्रेला के साथ दी की साउंड जो है वो दी ही होगी, और यूनिवर्सिटी के साथ जो THE की साउंड होगी वो दा होगी। रूल ये कहता है, मोटे मोटे तौर पे रूल ये कहता है कि जो वर्ड किसी वावल से शुरू होगा तो वहां पे THE की साउंड दी होगी। जो वर्ड किसी कॉन्सोनेंट से स्टार्ट होगा तो वहां पे THE की जो साउंड होगी वो दा होगी। लेकिन इन दो एग्जांपल्स में आप देख रहे हैं कि ये दोनों वर्ड, ये भी यू से स्टार्ट है और ये भी यू से ही लेटर से स्टार्ट है। तो फिर इसमें अम्ब्रेला के साथ दी है और यूनिवर्सिटी के साथ दा है। ऐसा क्यों? एक्चुअल रूल क्या कहता है? एक्चुअल रूल ये कहता है कि आप फील करो साउंड को। किसकी साउंड को फील करना? आपने पूरे वर्ड की साउंड को फील कीजिए। जैसे अम्ब्रेला के केस में, हम इसको अम्ब्रेला पढ़ते हैं, यानी इसमें ए की साउंड आ रही है पूरे वर्ड में। यही वजह है कि ए एक वावल है, यही वजह है कि पूरे वर्ड की जो साउंड है वो एक वावल साउंड आ रही है, यही वजह है कि हम यहाँ दी लगा रहे हैं। और यूनिवर्सिटी के केस में अगर हम देखें, हालांकि ये पहला लेटर इसका यू है जो कि वावल है, लेकिन पूरे वर्ड की जो साउंड है यूनिवर्सिटी की, वो यूनिवर्सिटी यानी एक यू की साउंड आ रही है। आप कह सकते हैं कि इसमें ए की साउंड आ रही है,
लेकिन इस यूनिवर्सिटी में अगर आप देखोगे तो ये यू की साउंड आ रही है, यू की साउंड आ रही है। यही वजह है कि हम यूनिवर्सिटी के साथ द लगा रहे हैं। सेम एग्जांपल में आपको ऐसी एग्जांपल और देता हूं, यूनिफॉर्म। यहां पर भी जो साउंड आप देख रहे हैं यू की ही साउंड आ रही है यूनिफॉर्म के केस में। तो यहां पर भी हम द ही यूज करेंगे। एक और एग्जांपल देता हूं, यूनियन। अगर आप यहां पर भी देखेंगे तो यहां पर भी जो साउंड है पूरे वर्ड की वो यू आ रही है, यूनियन मीन्स यू आ रही है। तो यहां पर भी आप बता सकते हैं कि यहां पर जो साउंड यू आ रही है तो सो यहां पर भी द का ही यूज किया जाएगा। तो यहां से साबित हो जाता है कि हमें पूरे वर्ड की साउंड को जज करना है। मैं को यहां पे एग्जांपल लिखता हूं, डैश डैश यूरोपियन। यहां पर आप फिर वही सोचेंगे कि सर यहां पर तो जो पहला लेटर है वो ई है जो कि वावल है, सो यहां पर भी दी आना चाहिए, लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं है। यहां पर भी पूरे इस वर्ड यूरोपियन की जो साउंड है वो यू से स्टार्ट हो रही है, यूरोपियन। सो यहां पर भी यू जैसी साउंड ही है, सो यहां पर भी लगेगा द यूरोपियन। एक और एग्जांपल मैं आपको देता हूं, द डैश डैश 1 रुपी नोट। अगर आप देखेंगे तो यहां पर ये जो ओ है, लेटर ओ जो है एक वावल है, तो यहां पर भी हम दी ही यूज करें, लेकिन नहीं, यहां पर भी दी नहीं यूज होगा, द यूज होगा। क्यों? क्योंकि यहां पर जो ये वन है, वन जो ये एक वाह की साउंड दे रहा है यहां पर। सो यहां पर भी आप टी की जो टी की जो साउंड यूज करेंगे वो द ही करेंगे। ये कुछ एग्जांपल्स थी जिनसे क्लियर हो जाता है कि जो साउंड है वो पूरे वर्ड की साउंड को चेक कीजिए, ना कि वावल की साउंड। ऐसे वर्ड्स जिनमें कुछ लेटर्स साइलेंट होते हैं, फॉर एग्जांपल ऑनेस्ट। अब आप सोच रहे होंगे कि ये तो एच से स्टार्ट है, तो यहां पर टी की साउंड द होगी, लेकिन यहां पे आप देख रहे हैं कि इस वर्ड में एच साइलेंट है। सो एच साइलेंट होने की वजह से ये हम यहां पर भी आप टी की जो साउंड निकालेंगे वो दी आए, दी ऑनेस्ट। ऐसे ही एक और यहां पर भी एच साइलेंट है, तो सो यहां पर भी आर। ये साउंड भी जो है पूरे वर्ड की ये वावल साउंड से, सो यहां पर भी आएगा दी आर, ए की साउंड दे रहा है ये। एक और वर्ड लेते हैं, द होटल। यहां पे आप देखते हैं कि जो ये एच है इसके साथ द का भी यूज किया जाता है, द होटल, और दी होटल भी यूज कर सकते हैं। यहां पर दो साउंड्स हैं, यानी दोनों साउंड्स, दादी वाली साउंड जो है दी होटल में यूज की जा सकती है। अब आप बोलेंगे सर ये तो एच यहां पे साइलेंट है ही नहीं, तो फिर ये एच की साउंड के साथ तो द आना चाहिए। बिल्कुल, मॉडर्न इंग्लिश में आप होटल के साथ द की जो साउंड है वो द ही रखेंगे, द होटल। लेकिन अगर आप ओल्ड टाइम में जाएंगे तो कुछ ऐसे डायलेक्ट्स थे जिनमें एच जो है वो साइलेंट माना जाता था, तो वो जो ज्यादातर इसको दी ही पढ़ते थे। वो एच को साइलेंट कर देते थे, एन यूज करते थे होटल को। बहुत ही इंटरेस्टिंग एग्जांपल्स हैं। एब्रीविएशंस के बारे में तो आप जानते ही हैं। एब्रीविएशंस जैसे
मैं लिखूं यहां पे THEMLA। अब आप बोलेंगे कि सर यहां पे क्या है? सिंपल बात है, ये M से स्टार्ट है, कॉन्सोनेंट है, सो यहां द MLA। लेकिन ये गलत है, इसमें THE की जो साउंड होगी वो दी होगी। आप देख रहे हैं MLA, इसमें ए जैसी साउंड है। यही वजह है कि वो वावल साउंड है पूरे वर्ड की। यही वजह है कि यहां पे हम DMLA पढ़ेंगे। ऐसे ही एक और साउंड MA। अब आप बोल रहे हैं कि सर ये द MA है, लेकिन यहां पर भी यही होगा क्योंकि MA यहां पर भी ए की आवाज आ रही पूरे वर्ड, पूरी एब्रीविएशन की, तो यहां पर भी आप दी ही लिखेंगे। एक और एग्जांपल देता हूं, MBBS, तो यहां पर भी THE की साउंड दी ही होगी। एक और इंटरेस्टिंग एग्जांपल है THELLB। यहां पर तो आप बोलोगे कि सर यहां पर तो 100% द आई आएगा, लेकिन गौर से देखिए यहां पर THE की साउंड द नहीं बल्कि दी आएगी। अब आप बोलेंगे सर ये कैसे है? आप इस एब्रीविएशन को पढ़िए, इस एब्रीविएशन की साउंड को जज कीजिए। इस एब्रीविएशन की जो साउंड आ रही है LLB यानी LAL, यानी इसकी जो साउंड है वो भी L जैसी यानी A से। सो यहां पर भी दी ही यूज किया जाएगा, दी LLB। या जैसे आपने अक्सर देखा है कि जब मूवी खत्म हो जाती तो मूवी के एंड पे लिखा हुआ आता है THE एंड ऑफ THE फिल्म। एक्चुअली में लिखा है द एंड ऑफ द फिल्म। अब देखिए इस एक ही एग्जांपल के अंदर दोनों साउंड्स हैं, यहां पे द एंड ऑफ, यहां द फिल्म, द एंड ऑफ द फिल्म या द एंड ऑफ द टॉपिक। सो यहां से क्लियर हो गया कि जो द की प्रोनाउंसिएशन है वो दो तरह से की जाती है, और वो आपको एक एक एग्जांपल से क्लियर हो गया। मुझे उम्मीद है कि अब ये कंसेप्ट जो है दी की प्रोनाउंसिएशन का क्लियर हो गया होगा।